एक समय की बात है। एक घने जंगल में एक बारहसिंगा रहता था। वह बद्धा घमंडी था। एक बार वह तालाब में पानी पी रहा था और पानी पीते हुए उसने अपनी परछाई देखी। वो अपने सुंदर सींगों को देखकर बहुत खुश हुआ, पर अपनी पतली टांगों को देखकर बहुत दुखी हुआ और वो भगवान को कोसने लगा। एक बार कुछ शिकारी कुत्ते जंगल में आ गए और वो बारहसिंगा के पीछे पट दिएच गए। ये देखकर वो घबराकर दूर भाग गया। उसकी पतली टांगे ही उसकी भागने में सहायता कर रही थीं। भागते भागते अचानक उसके सींग टहनियों के बीच फंस गए। उसने अपने सींगों को बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, पर वह अपने सींगों को बाहर ना निकाल पाया, जिसके बाद उन शिकारी कुत्तों ने उसे घायल कर दिया और वो मरने की हालत में हो गया था। मरते समय वह सोचता रहा, इन सुंदर सींगों ने मुझे मरवाया है और मेरी पतली टांगे मुझे बचा सकती थीं। एक समय की बात है, सर्दी का दिन था और एक शेर धूप में सो रहा था। तभी वहां एक चूहा आया और सोए हुए शेर के शरीर पर कूदने लगा, जिससे तंग आकर शेर जाग उठा और उसने अपने भारी पंजों से चूहे को पकड़ लिया। शेर ने गुस्से में कहा, मूर्ख चूहे, मुझे तंग क्यों किया? अब तुझे इसकी सजा जरूर मिलेगी। इसके बाद चूहा बहुत डर गया और शेर से माफी मांगते हुए कहने लगा कि मुझे जाने दो, अगर आपको मेरी मदद की कभी भी जरूरत होगी तो मैं आपकी मदद जरूर करूंगा। ये सुनने के बाद शेर हंसने लगा और सोचने लगा कि यह छोटा सा चूहा मेरी क्या मदद करेगा। चूहे को विनती करते देख शेर ने उसे माफ किया और जाने दिया। मुझे जाने दो, अगर आपको मेरी मदद की कभी भी जरूरत होगी तो मैं आपकी मदद जरूर करूंगा। ये सुनने के बाद शेर हंसने लगा और सोचने लगा कि ये छोटा सा चूहा मेरी क्या मदद करेगा। चूहे को विनती करते देख शेर ने उसे माफ किया और जाने दिया। कुछ ही दिनों बाद वो शेर जंगल में शिकारी द्वारा बिछाए गए एक जाल में फंस जाता है। शेर उस जाल से निकलने की बहुत कोशिश करता है, पर वो निकल नहीं पाता, जिसके बाद वो दहाड़ना शुरू कर देता है। ये आवाज उस चूहे तक पहुंच जाती है और वो शेर को बचाने के लिए वहां पहुंच जाता है। चूहा अपने दांतों से जाल को काटने की कोशिश करता है और अंत में वो शेर को बाहर निकालने में सफल हो जाता है। शेर चूहे के इस काम से बद्धा खुश होता है। वो चूहे से कहता है कि दोस्त, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा, और साथ ही कहता है, आज से तुम मेरे सच्चे मित्र हो।